इस तरह से देख रहे हैं विंडो एसी का डायरेक्ट प्रैक्टिकल टाइम चल रहा है। और ऐसे भी लगभग कितने एसी कर चुके तुम लोग भाई? 10 एसी तो कर लिया होगा। हाँ। है ना? हाँ। 10 एसी हो गया। तूने भी 10 एसी कर लिया होगा बिरू? है ज़्यादा कर लिया होगा। 10 एसी ये भी कर लिया, तो भी कर लिया भाई। हाँ सर। चलो, फ्रिज का भी प्रैक्टिकल तुम्हारा सही हो गया। फ्रीजर भी चेंज करना, जाल भी चेंज करना है। क्या लगता है कर लोगे काम अब? है ना? अब तो खाली वायरिंग बताने की बात है, थ्योरी खाली है। प्रैक्टिकल तो हो गया। हाँ बीरू, कर लेगा ना? बोला सर ये कल से काम पर लगा